ठीक है ना सर। उसी जगह में चला जाएगा सर, बीच में, इसी बीच में डलवा दें हाँ, पिकअप के। पिकअप के बीच में जो खाली जगह पड़ा हुआ है। बैक कर दो। आगे पीछे भी हो गई है, आगे पीछे भी हो गई। बैटरी निकालना है, 4 तो बैटरी ना है, 2 तो बैटरी लगी गाड़ी की है और 2 तो हम लगा के लेके आए तो लेके जाएंगे। तो देना है भाई किराए की बैटरी। कोई दिक्कत नहीं। ठीक तो है, जाने के पीछे उतर जाए आप नीचे।